सभी ग्रुप मेंबर्स को मेरा नमस्कार। मैं राजकोट गुजरात से रसिक पोकड़। मेरे पास से सैमसंग 32 इंच आया था, तो इसमें पिक्चर ओके था और साउंड नहीं था। दिन में पहली बार जब चालू करते थे तो तब मेलोडी बजती थी। फिर मेलोडी बजने के बाद कुछ साउंड आता ही नहीं था। HDMI, हेडफोन वगैरह कुछ किसी तरह से साउंड आ ही नहीं रहा था। तो मैंने बहुत मेहनत की है इसमें। ये IC पूरा साउंड IC TAS 5715 है। उसमें पूरा रिसोल्व किया और गन से हीट किया। सभी रजिस्टर और PF को मैंने सोल्डरिंग किया। फिर मेरी अंकित सर, इमरान सर और MD शफीक सर, सभी ने मेरे बहुत ही हेल्प किया, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो मैंने देखा रीसेट 25 नंबर पे रीसेट है और 19 नंबर पे उसका PDN है, पावर डाउन ऐसा कुछ लिखा है। तो ये दोनों पिनों यहाँ से होके यहाँ आती थी और यहाँ पे एक ये ट्रांजिस्टर यहाँ पे 3.3 वोल्ट जब आप चालू करते हैं तब 3.3 वोल्ट आता है और 3 सेकंड 4 सेकंड रहते हैं, फिर बाद में 0 वोल्ट हो जाता है। और कंडक्शन ये ट्रांजिस्टर होता है और इधर से ये और इधर से ये सभी डायोड, इतना सब रीसेट और PDN का कुछ पार्ट है। तो यहाँ से लेके यहाँ आता है, मैंने ट्रेस किया है। पिन नंबर 19 और पिन नंबर 25 रीसेट और PDN। तो इसमें 3.3 कभी आता ही नहीं था। जब कोल्ड कंडीशन में हम चालू करते थे तभी 3.3 आता था। फिर मैंने इसको ड्राई सोल्ड किया और यहाँ पे एक रजिस्टर मैंने डायरेक्ट किया है। फिर मेरा 3.3 आ गया और मेरा साउंड भी ओके हो गया। सभी सर को मेरा धन्यवाद। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये साउंड है। मेरी प्यारी बच्ची को किसी की नजर ना लगे। दादी, मुझे काले टीके की जरूरत नहीं है।